अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में मैं जिस मेडिसिन के बारे में रिव्यू देने जा रहा हूँ वो है सिरप ब्रोफाइल। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में सिरप ब्रोफाइल के बारे में बताऊंगा कि आप किन किन बीमारियों में से इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके यूजेस क्या हैं, इसकी डोज क्या है, किस मिकदार में आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं। सिरप प्रोफाइल के बारे में वीडियो देखने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सकें। ब्रोफाइल डी सिरप, सबसे पहले इसकी कंपोजिशन के बारे में आपको बताता हूं कि इसके फार्मूले में इसकी एक्टिव इंग्रेडिएंट क्या क्या हैं। ब्रोफाइल डी में एसिफाइलिन, पाइपराजीन और डाइफेनहाइड्रामीन है। इसका जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है एसिफाइलिन, पाइपराजीन और डाइफेनहाइड्रामीन है। ये कफ सिरप है, ये खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ब्रोफाइल डी सिरप जो है ये बच्चों में और बड़ों में खांसी के लिए डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। ये अगर बच्चों में या बड़ों में खांसी है, खुश्क खांसी है, साथ में सांस की तकलीफ भी है उन्हें, तो उसमें डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। या अगर बलगम वाली खांसी है और बलगम की वजह से ये सांस की तकलीफ हो रही है, चलने में दुश्वारी हो रही है, थोड़ा सा चलते हैं सांस फूल जाता है, तो उसके लिए ब्रोफाइल डी सिरप डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। अगर सिगरेट नोशी की वजह से बलगम है और खांसी है, उसमें भी डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। ये खांसी को, चाहे वो खुश्क खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, या अगर आपको बलगम है उसकी वजह से खांसी हो रही है या एलर्जी की वजह से खांसी है, उसमें डॉक्टर सिरप ब्रोफाइल डी को रिकमेंड करते हैं। सिरप प्रोफाइल डी इस वक्त जो मार्केट में इसकी प्राइस है वो 92 रुपीज़ है। कोई भी मेडिसिन है उसको इस्तेमाल करने से पहले उसकी एक्सपायरी डेट देख लिया करें। इसकी एक्सपायरी डेट, ये जो ई लिखा हुआ है इसके आगे है 11/24, 2024 के 11वें महीने तक ये इस्तेमाल कर सकते हैं अगर ये खुला हुआ नहीं है, अपने इस्तेमाल खोला नहीं है। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट 11/22 है। 92 रुपये इसकी मार्केट में कीमत है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से सिरप प्रोफाइल डी आसानी से मिल जाएगा। ये कफ सिरप है, बच्चों में भी इस्तेमाल किया जाता है, बड़ों में भी। बलगम वाली खांसी है उसमें भी और खुश्क खांसी में भी, एलर्जी की खांसी में, ख़ास तौर पर अगर दमा है या आपको सांस की तकलीफ है, सांस साथ में उसके साथ खांसी भी है आपको, तो आप सिरप प्रोफाइल डी इस्तेमाल कर सकते हैं। डॉक्टर इसे रिकमेंड करते हैं। अब मैं आपको इसकी डोज के बारे में बताता हूँ कि एडल्ट्स के लिए, बड़े बंदों के लिए 1 से 2 चम्मच 1 to 2 टेबल स्पून 3 to 4 टाइम्स डेली। इसके ऊपर आप देखें डिटेल में लिखा भी हुआ है कि बड़ों के लिए 1 से 2 चम्मच 3 से 4 टाइम डेली आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चों के लिए 3 से 12 साल के लिए ½ to 1 टेबल स्पून, आधी से 1 चम्मच 3 से 4 टाइम। 1 से 3 साल के बच्चों के लिए आधी चम्मच 3 से 4 मिनट। और 4 मंथ to 1 ईयर वो भी आप क्वार्टर, मतलब कि आधी से भी थोड़ी चम्मच 3 से 4 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं। सिरप प्रोफाइल डी की जो कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसमें जी डिजीनेस, गुनूदगी आना, नींद आना, इसके अलावा GIT डिस्टर्बेंस, मैदे के मसाइल हो सकते हैं, लॉस ऑफ एपिटाइट, भूख कम लगना, ज़ुबान का कलर चेंज हो जाना, ये ब्रोफाइल डी सिरप के कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स हैं। ब्रोफाइल डी सिरप प्रेगनेंसी में भी हामला ख़वातीन भी इस्तेमाल कर सकती हैं। ये प्रेगनेंसी सेफ मेडिसिन है, अगर उनको खांसी है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। कोई भी मेडिसिन है डॉक्टर की एडवाइस के बगैर बिल्कुल इस्तेमाल ना करें क्योंकि इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। इसके ऊपर कॉशन भी लिखी हुई है, एहतियात भी, डू नॉट exceed the stated dose, it may cause drowsiness, if so do not drive or operate machinery। इसकी ज़्यादा डोज नहीं लेनी चाहिए क्योंकि इससे ड्राउजीनेस, नींद, गुनूदगी आ सकती है। अगर आप ड्राइव कर रहे हैं या हैवी मशीनरी चला रहे हैं तो ये सिरप इस्तेमाल न करें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिला लें। कोई भी मेडिसिन है या सिरप ख़ासतौर पर आप इस्तेमाल कर रहे हैं लिक्विड फॉर्म में, तो उसको इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह हिला लें ताकि उसके जो अंदर इंग्रेडिएंट्स हैं वो मिक्स हो जाएं। बाज़ टाइम
इंग्रेडिएंट जो उसमें शामिल होते हैं बाज़ तह पर बैठे होते हैं और आप सिर्फ लाइव वायर इस्तेमाल कर लेते हैं, उससे आपको फ़ायदा नहीं होते। खुश्क जगह पर रखें, 15 से 30 सेंटीग्रेड पर रखें, ज़्यादा गर्मी वाली जगह पर ना रखें, धूप से बचाएं, बच्चों की पहुंच से कोई भी मेडिसिन है दूर रखें। अगर आपको सिरोब्रोफाइल डी के बारे में मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।